हेलो फ्रेंड्स, तो ये हमारा आज का पार्सल जो कि मैं ओपन कर चुकी हूँ। आउट ऑफ एक्साइटमेंट और फटाफट से देख लेते हैं कि इसमें क्या रिसीव हुआ था मुझे। तो ये एक की रिंग है जो मैंने ऑर्डर किया था। मैंने बहुत सारे की रिंग ऑर्डर किए थे फ्रॉम डिफरेंट सेलर्स। तो हियर इज़ द वन जो मुझे आज रिसीव हुआ है। सो यू कैन सी बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल और बिलीव मी बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल था। एंड यू कांट बिलीव कि इतनी बढ़िया क्वालिटी है इस पर्टिकुलर की रिंग की कि आपको फॉर श्योर इसे ऑर्डर करना चाहिए था। बाकी जितने भी इस पैटर्न के जो की रिंग्स थे उनका प्राइस इससे डबल नहीं ट्रिपल था। एंड दिस इज़ द बेस्ट यू कैन गेट इन दिस प्राइस रेंज। और क्वालिटी की तो बात ही मैं क्या करूँ, बहुत ही ज़्यादा ऑसम है। तो यही था मेरा आज का पार्सल। थैंक यू फॉर वॉचिंग। टेक केयर, स्टे ब्लेस्ड, बाय बाय।